हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है मेरे ब्लॉग में। आज मेरा पहला ब्लॉग है तो थोड़ा गड़बड़ होंगी तो मुझे माफ़ कर देना। तो आज हम चल रहे हैं, बताऊंगा नहीं, सिर्फ आपको दिखाऊंगा। तो आज मेरी जर्नी है भाई पहली, और आज मैं जा रहा हूँ आगरा। और चलते हैं, देखते हैं आगरा में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो भाई देख सकते हो आप, मैं आ चुका हूँ रेलवे स्टेशन। कितना प्यारा है। तो जा रहा हूँ भाई मैं प्लेटफॉर्म टिकट ट्रेन देखने। तो चलो देखते हैं कहाँ ट्रेन खड़ी है मेरी। आप Five, two, one.